नमस्कार, स्वागत है आप सभी का जनसत्य न्यूज पर। मैं हूं आपके साथ अनु सिंह। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि इंतजार कीजिए, एक दिन ऐसा आएगा जब पाक अधिकृत कश्मीर के लोग भी कहेंगे कि वे भारत में शामिल होना चाहते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जम्मू जनसंवाद रैली को संबोधित करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा कि अगले 5 साल में जम्मू कश्मीर की तस्वीर इतनी बदल देंगे कि पीओके से ही मांग होगी कि हम भारत के साथ रहना चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ नहीं। और जिस दिन ऐसा होगा उस दिन हमारे संसद का भी ये संकल्प पूरा हो जाएगा। मुजफ्फराबाद के तापमान से इस्लामाबाद में हरारत। रक्षा मंत्री ने भारत की बदली रक्षा नीति का जिक्र करते हुए कहा कि मौसम बदल चुका है। हमारे चैनल मुजफ्फराबाद गिलगित का तापमान यानी कि दर्जा हरारत बता रहे हैं। ये दर्जा हरारत बताने के कारण अब इस्लामाबाद में भी कुछ हरारत महसूस होने लगी है और इसलिए ये लोग कुछ ज्यादा शरारत करने पर आमादा हैं। लेकिन भारत की सेना ऐसी शरारत का भरपूर जवाब दे रही है। अब कश्मीर में आईएसआईएस का झंडा नहीं दिखता। रक्षा मंत्री ने अपने संबोधन के दौरान आतंकियों के हाथों मारे गए सरपंच अजीत पंडिता को भी श्रद्धांजलि दी। इसके अलावा उन्होंने 1947 में कश्मीर घाटी में तिरंगा फहराने वाले मोहम्मद मकबूल शेरवानी को भी याद किया। रक्षा मंत्री ने कहा कि पहले कश्मीर में आजादी के नारे लगते थे और पाकिस्तान और आईएसआईएस के झंडे दिखाई देते थे, लेकिन अब यहाँ सिर्फ भारत का तिरंगा शान से लहराता है। विश्वसनीयता का संकट नहीं पैदा होने देंगे। राजनाथ सिंह ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने का जिक्र करते हुए कहा कि कई बार बीजेपी के कार्यकर्ताओं को भी लगता था कि ये सिर्फ घोषणा पत्र के वादे हैं, लेकिन जैसे ही हमें पूर्ण बहुमत मिला, हमने इस धारा को खत्म कर दिया। राजनाथ सिंह ने कहा कि बीजेपी कभी भी राजनीति में विश्वसनीयता का संकट नहीं पैदा होने देगी। इस पेशकश में इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।